हेलो गाइस, तो आज हम बनाएंगे केटल में मैक्रोनी सूप। तो पहले तो हम केटल में पानी डालेंगे, फिर हम उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, फिर हम ऐड कर देंगे मैक्रोनी। तो दो जब बॉयल हो जाए तो हम उसे पोर कर लेंगे। तो बहुत से लोग मुझे कमेंट करते हैं कि हमारा केटल कट ऑफ हो जाता है। तो कट ऑफ जब होता है जब हम उसमें तेल डालते हैं, और वो कुछ देर बाद खुद ब खुद ही ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। थोड़ा टाइम तो लगता है बट चीज़ें तो बन ही जाती हैं। यहाँ पे मेरा कट ऑफ नहीं हुआ था, बहुत ईजिली बन गया था क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑयल का यूज़ नहीं किया था। फिर हम अपनी मैक्रोनी बना लेंगे, फिर हम तब बनाएंगे सूप। तो सूप के लिए मैंने नॉर सूप बनाया था। तो सेम प्रोसेस, पानी ऐड करेंगे, उसमें डालेंगे नॉर सूप। यहाँ पे मैंने कुछ वेजीज डाली थी लाइक धनिया, गाजर, टमाटर, प्याज, एंड उसे ऐड करके अच्छे से बॉईल कर लेंगे, खूब मिक्स कर लेंगे और फिर इसे बर्तन में पोर कर लेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करो।